टू आवर चैनल। तो हम आ गए वापस बिल्कुल एक नई वीडियो के साथ, और आज हम जिस वीडियो पे रिएक्ट करने जा रहे हैं वो है एयर शो रैंडम 2018 JF-17 थंडर। और हम ये एयर शो देखने जा रहे हैं, और सीरियसली यार ये एयर शो बहुत ही इंटरटेनिंग रहते हैं, बहुत ही कमाल के होते हैं, और इससे ना कहीं हम लोगों को जो जेट्स होते हैं उनकी स्पेशलिटी भी पता लगती है, उनकी करेक्टरिस्टिक्स भी पता लगते हैं कि लाइक वो किस चीज़ में बेटर है और कैसा वो परफॉर्म कर रहे हैं। तो देखते हैं कि वीडियो कैसे मतलब कि हम लोगों ने जितने भी ऐसे देखे हैं मतलब चैंपियंस वाले, और वो उसमें तो हमें बड़े मजे आए, हमने बहुत एंजॉय किया कि कैसे वो उड़ाते हैं करते हैं। तो मतलब मैं तो इसमें भी एक्साइटेड हूँ कि कैसे ये एयर शो का जो है ये बहुत अच्छा होने वाला है ये भी, क्योंकि बाकी में भी इतना मजा आया हमें, तो ओबियसली इसमें भी मजे आएंगे। तो वो भी ये JF-17 थंडर इसके मतलब ये भी इसके अंदर होगा, और तो बहुत ही मजा आने वाला है। तो मैं तो बहुत एक्साइटेड हूँ करने के लिए। वही सो फिर आप भी देखिए, हम भी देखते हैं। लेट्स स्टार्ट। Jest w powietrzu. Samolot osiągnął to zasadnie przyleciał do nas. Bardziej podczas drżenie wszystkich piękności. No a przede wszystkim zachowuje się powietrze bardzo dynamicznie. Patrząc na ten samolot, zmieniając się pod kątem swojego własnego doświadczenia, jakie myślicie, co możesz powiedzieć o jego zległości, o tym, co pokazuje w tej chwili o tym, jakie manewry zostały wykonane? क्या है
ही कमाल की वीडियो थी, बहुत एंटरटेनिंग वीडियो थी यार। और JF-17 बहुत कमाल का है, बोल जितनी उसकी तारीफ करे उतनी कम है। बहुत ही कमाल का ये जेट है, एयरक्राफ्ट है बेसिकली, और इसके कमाल के ही फीचर्स है। और जिस हिसाब से यार ये फ्लिप करता है ना, उसको देखकर बहुत हैरानगी होती है। और मेरे को ये समझ नहीं आता ये जो इसके पीछे से गोल्डन गोल्डन कलर का निकलता है, क्या ये लाइट है या फिर ये क्या है, उस चीज़ समझ नहीं आती। अगर आपको पता है प्लीज़ ज़रूर बताइएगा। तो बहुत ही कमाल की यार वीडियो बहुत ही अच्छा लगा, मतलब इतनी क्लियर वीडियो थी, इतनी क्लियर थी कि मतलब हम लोग लाइव तो नहीं देख पाएंगे या फिर फ्यूचर में देख पाए तो कोई चांस मिला तो, बट इसको देखकर भी वही ऐसा लगता है कि हम लाइव ही देख रहे हैं। मतलब कितने अच्छे तरीके से उड़ रहा है, रोटेट कर रहा है, स्पीड से जा रहा है, कर रहा है, मतलब बहुत ही अच्छा। और इन सब चीजों को ऐसे देखकर ऐसे मन करता है कि काश हम लोग लाइव देख पाए। और वो लोग कितने लगते होंगे जो लोग ये चीज लाइव देखते होंगे, यार मजा आ गया सही में। वही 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 बहुत ही कमाल की वीडियो थी। तो गाइज यही था हमारा रिएक्शन। आप लोगों को कैसा लगा प्लीज कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर अच्छा लगे तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए। बाय।